मित्रों अभी हम करने लगे एक्सपेरिमेंट, एक चेक कर सकते हैं। अब जुगाड़ कर रहे हैं भाई, हवाई के आगे हम बम लगाने लगे हैं। कौन सा था? बाहुबली, छोटा वाला, क्योंकि बड़ा वाला हम फाड़ नहीं सकते क्योंकि हमें पता नहीं क्या बात चले नहीं चले, कोई पता नहीं, नीचे फट जाए क्या पता, हवाई नहीं उड़े। अब ऐसे ये भी नहीं पता कि हवाई उड़ेगी नहीं उड़ेगी। वैसे हम इसमें मारने लगे हैं, देखते क्या बनता है। ए ए ए ए, ए। सो मेरी जान समझ नहीं लगी, दिवाली आ गई, पटाखे चलाइए या तेनू हैं? ठीक है, चल जान दे। हाँ देखते भाई, उठती है नहीं उठती, अब कोई पता नहीं भाई। भाग जा भाग जा भाग जा। वो किधर गया? वो आया वो आया वो आया वो आया वो आया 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 आया। जो बम फटा वो उसी का था। अच्छा ठीक है ठीक है।